नमस्कार, मेरे चैनल में स्वागत है आपका। आज की ये रेसिपी थोड़ी सी डिफरेंट, इनफैक्ट रेसिपी की जगह अगर कहा जाए तो होम रेमेडीज यानी कि घरेलू नुस्खे के ऊपर आधारित है। आज मैं फायर शॉट यानी कि ब्रांडी में या किसी भी तरह की शराब में आग लगाकर कैसे पिया जाता है उसी के बारे में बताऊंगी। दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि हमें सर्दी और खांसी इतनी हो जाती है कि जाने का नाम ही नहीं लेती। ऐसे में कभी कभी आपने अपने बुजुर्गों से सुना ही होगा कि दवा और दारू दोनों करने चाहिए, तो ये बिल्कुल सही है। आज मैं बताऊंगी कि घर पे ही आप इस नुस्खे का प्रयोग करके सर्दी और खांसी को जड़ से खत्म कर सकते हैं। तो देखते रहिए पूरा वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फायर शॉट के लिए सबसे पहले तो आपको किसी भी अच्छी ब्रांड की ब्रांडी या विस्की लेनी है। फायर शॉट के लिए मैं इस बोतल में से लूंगी 50 ml जितनी शराब और शहद 2 टेबलस्पून जितना। अब इसमें फायर करने के लिए मैंने एक छोटा सा बर्तन लिया है। नॉर्मली फायर शॉट के लिए फायर प्रूफ कांच के जो छोटे ग्लास आते हैं उसी में किया जाता है, पर मैं इसमें शहद मिलाऊंगी, इसलिए मैंने एक छोटा बर्तन लिया है। अब इसमें 50 ml जितनी शराब डाल दी है और ये तरीका थोड़ा रिस्की है तो बच्चों को थोड़ा दूर रखें। इसे गैस पर रखते ही थोड़ी सी मैंने इसकी फ्लेम हाई की है और तुरंत ही इसमें फायर लग गई है। क्योंकि इसमें ऑलरेडी अल्कोहल होता है तो इसमें आग पकड़ते देर नहीं लगती है। तो मैंने अब गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। तो ये देखिए अभी भी इसमें फायर चालू है जब तक कि आप इसे बुझाओगे नहीं। तो अब मैं सारी लाइट्स बंद कर देती हूँ। अब देखिए ये क्लियरली दिखाई देता है। फिर भी मैं कहती हूँ कि ये काफ़ी रिस्की तरीका है और आपको ये काम सावधानी से करना है। अगर आपके पास फायर एक्सटिंग्विशर हो तो इट्स ओके, बट फिर भी बहुत ही केयरफुली और अलर्ट होके ये काम करना है। इसे अब मैंने फूंक मारकर बुझा दिया है और इसमें मैं 2 टेबलस्पून जितना शहद मिलाऊंगी। शहद जो है वो काफ़ी गुणकारी माना जाता है और सदियों से इसका प्रयोग किया जाता है। इसे एक चम्मच से अच्छे से मिक्स कर दूंगी। शराब में इसे मिलाने से इसका जो टेस्ट है वो वाइन जैसा हो जाएगा, तो थोड़ा सा मीठा लगेगा। इसे मैं एक कांच के छोटे से ग्लास में डाल दूंगी और इसे गर्म ही पीना है, जिससे कि सर्दी और खांसी में थोड़ी सी राहत मिल जाए। और एक बात कि फायर शॉट पीने से पहले आप मेक श्योर जरूर कीजिएगा कि आप कोई भी एंटीबायोटिक्स तो नहीं लेते हैं ना। अगर एंटीबायोटिक्स खाते हो तो अल्कोहल मिक्स नहीं करना चाहिए और अल्कोहल को भी हमेशा गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही कंज्यूम करें। हर कंट्री में डिफरेंट यूनिट गाइडलाइंस नेशनल वेबसाइट पर बताई गई है, तो उसी को फॉलो करें। तो आज की हमारी ये मेथड पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।